जंगल में एक चतुर बंदर और एक मासूम बिल्ली रहते थे। एक दिन उन्हें पेड़ के नीचे रोटी का टुकड़ा मिला। दोनों ने तय किया कि इसे बराबर बांटेंगे, पर जैसे ही बांटने लगे बंदर हर बार एक टुकड़ा बड़ा और एक छोटा कर देता, फिर बराबर करने के बहाने बड़ा हिस्सा खुद खा जाता। बिल्ली शांत बैठी देखती रही। अंत में रोटी खत्म हो गई। बिल्ली को समझ आया कि चालाकी हमेशा नुकसान करती है। उसने सोचा कि आगे से भरोसा